बड़े बड़े क्रिएटर्स इन साउंड इफेक्ट को दबा कर यूज करते हैं और उनका व्यूज भी मिलियंस में आता है और ये सब साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री भी होते हैं। आज मैं तुम्हें भी बताऊंगा ये साउंड इफेक्ट तुम कहां से ले सकते हो और कॉपीराइट फ्री बिना कोई पैसे दिए हुए। लेकिन इसको जानने से पहले अभी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सिंपली तुम्हें गूगल पर जाकर सर्च करना है माई इंस्टेंस। सर्च करने के बाद तुम्हें पहले नंबर पर जो वेबसाइट मिलेगा उस पर क्लिक कर उसमें एंटर हो जाना है और वहाँ पर से तुम कोई भी साउंड इफेक्ट ले सकते हो कॉपीराइट फ्री। 2-4 तुम देख ही लो। ये भी देखो। तुम्हें कोई भी पसंद आता है उसको डाउनलोड करना है तो उसके बटन पर क्लिक कर उसके अंदर आ जाओगे और वहाँ पर डाउनलोड वाला आइकन होगा उस पर क्लिक कर तुम उसको डाउनलोड कर इजीली वीडियो में यूज कर सकते हो। तो सब्सक्राइब कर लो।